इसी तरीके से एक मसला और पूछा जाता है कि छोटे बच्चों में या बड़ी उम्र के लोगों में आम तौर पर चेस्ट इन्फेक्शन जो है वो उन्हें बहुत डिस्टर्ब करता है, जिसकी वजह से उन्हें खाँसी वगैरह के आर्ज़ा होता है या उसकी वजह से फ़ीवर वगैरह भी हो जाता है। तो इसके लिए कोई आसान और मुजर्रब आज़मूदा जो है वो अमल तजवीज़ किया जाए। तो इसके लिए हम जो अमल तजवीज़ करते हैं वो ये है कि सूरत-ए ज़िलज़ाल इसको 11 मरतबा पढ़ कर के पानी पर दम कर लें और उस शख़्स को जिसे चेस्ट इन्फेक्शन हो, खाँसी की शिद्दत हो, वो उसे पिलाएँ और सुबह-शाम अगर ये दम कर दिया जाए तो बहुत बेहतर है, नहीं तो कम से कम 1 मरतबा दम करके पूरा दिन वो पानी पिलाया जाए, तो इंशाअल्लाह 2 से 3 दिन में ये इन्फेक्शन मुकम्मल ख़त्म हो जाता है।